Now, another hadith, and inshallah, this is going to be last one. Abu al-Husayn reported, Abu Usman al-Hiri, may Allah have mercy on him, said, companionship with Allah Almighty is to have good manners. Yani, agar aap Allah ke wali banna chahte hain, Allah ke companion banna chahte hain, to uske signs ye hain ki you have good manners, number one. To always be reverent, yani aap reverence show karte hain, humility show karte hain, bahut zyada shukr show karte hain Allah subhanahu wa ta'ala ko. And to be mindful, aur aap mindful hain, ignore nahin kar rahe hain. आप जानते हैं कि अल्लाह है, आप अल्लाह से डरते हैं, यू आर कॉन्शियस ऑफ अल्लाह. कंपेनियनशिप विद द मैसेंजर ऑफ अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज टू फॉलो हिज सुन्ना एंड एडहेयर टू द आउटवर्ड रूलिंग. सुभान अल्लाह, अगर आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कंपेनियन बनना चाहते हैं तो फिर यू हैव टू फॉलो हिज सुन्ना, दैट इज द साइन ऑफ कंपेनियनशिप विद हिम एंड यू एडहेयर टू द आउटवर्ड रूलिंग. कितनी सुनते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सोने के हवाले से, खाने के हवाले से, लोगों के मिलने के हवाले से, रात को मिसवाक है, ठीक है, दिन में मिसवाक है, वुजू के हवाले से, पानी पीने के हवाले से, कितनी ज़्यादा सुनते हैं. सो व्हेन यू विल फॉलो इट, दैट इज़ अ साइन दैट यू लव अल्लाह एंड हिज मैसेंजर एंड यू आर अ कंपेनियन ऑफ रसूल अल्लाह एंड एडहेयर टू द आउटवर्ड रूलिंग, यानी जो भी रूलिंग्स हैं उनको फॉलो करना, उनको एडहेयर करना. कंपेनियनशिप विद द एलाइज ऑफ अल्लाह, और अल्लाह के वलियों से कंपेनियनशिप क्या है, इज़ टू रिस्पेक्ट एंड टू सर्व देम. कंपेनियनशिप विद वंस फैमिली एंड चिल्ड्रन इज़ टू हैव अ गुड कैरेक्टर. Companionship with one's brethren is to always be joyful and cheerful unless there is sin. Yani, you can enjoy, you can be cheerful with them unless there is sin, and to make them smile and to make them happy. Companionship with the foolish is to supplicate for them. Foolish log, ignorant log ke saath companionship, best companionship ye ki aap unke liye dua karein. And to be merciful to them, aur un par rahm karein, because they are foolish. And to appreciate the blessings of Allah upon you as you have been kept safe from their trials. Subhanallah. Ki aap kitni baatein dekhein batayi hame salaf ne, Abu Usman al-Hiri ne, ki Allah ke saath companionship kya hai, Nabi ke saath companionship kya hai, waliyon ke saath companionship kya hai, family aur children ke saath companionship kya hai, apne bhaiyon ke saath companionship kya hai, aur apne doston ke saath companionship kya hai, aur phir foolish ke saath companionship kya hai. The reference is Sifat al-Safwa. इट इज़ एक्चुअली नॉट अ हदीस, ये एक सलफ़ का कोट है. मैंने शुरू में कहा था हदीस सुना, तो इट इज़ नॉट अ हदीस, इट इज़ बेसिकली अ कोट ऑफ दिस सलफ़ जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया. सो बहुत ही ज़बरदस्त फार्मूला है इफ़ यू वॉन्ट टू स्पेंड लाइफ इन अ वेरी गुड वे. अल्लाह ताला को भी प्लीज़ करना चाहते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी प्लीज़ करना चाहते हैं, और एक रिस्पेक्टफुल ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, तो सिंपली फॉलो दिस फार्मूला. नाउ Let me conclude with this beautiful dua which Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taught us, and with this dua inshallah I will end. Aur ye dua Ramzan mein aapne yaad karni hai inshallah taala, ye aapka homework bhi hai for Ramzan. Allah ke nabi sallallahu alaihi wasallam is dua se Allah ki panah chahte the, chand cheezon se, wo kya hai. Allahumma inni auzubika minal jubni wa auzubika an uradda ila arzalil umri wa auzubika min fitnatid dunya wa auzubika min azabil qabr. और ये हर नमाज के बाद भी पढ़ने की का हुक्म है ये दुआ. ओ अल्लाह, आई सीक रिफ्यूज इन यू फ्रॉम कोवर्डिस, बुजदली से पना चाहता हूँ. आई सीक रिफ्यूज इन यू फ्रॉम रिटर्निंग टू द फीबलनेस ऑफ ओल्ड एज, बहुत ज़्यादा बुढ़ापे से तेरी पना चाहता हूँ. आई सीक रिफ्यूज इन यू फ्रॉम द ट्रायल्स ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया के ट्रायल से तेरी पना चाहता हूँ. एंड आई सीक रिफ्यूज इन यू फ्रॉम द पनिशमेंट ऑफ द ग्रेव, और अजाब कब्र से तेरी पना चाहता हूँ. और इसका रेफरेंस सही अल बुखारी हदीस नंबर 2667 है. हर फर्ज़ नमाज के बाद ये दुआ याद करके पढ़ा करें. यू विल सी कि आपकी ज़िंदगी में कितनी ब्लेसिंग्स आती हैं और आप कितने फितनों से और ट्रायल से बच जाते हैं. ये दुआ फॉर ईज दुआ. सो माई डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर, विद दिस आई विल लाइक टू कंक्लूड. मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हमें जितनी बातें की उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, एंड अबव ऑल अल्लाह सुभाना व ताला हमें उस फलसफा हयात के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की तौफीक फरमाए जो अल्लाह के नबी ने बताया, अल्लाह सुभाना व ताला ने बताया. और कहीं ऐसा ना हो कि हम गलत फलसफों पे ज़िंदगी बसर करते रहें और एट दी एंड हम रिग्रेटफुल हों और हमारे हाथ कुछ भी ना हो. अल्लाह ताला हमें इस गुमराही से बचाए और इस डिसेप्शन से बचाए. सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक. वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.